वेटर। सर आप यहाँ मत बैठो, आप दूसरी टेबल पे बैठ जाओ। क्यों, इसमें क्या दिक्कत है? क्योंकि ये विट्ठल भाई की सीट है। अरे होगी पिट्ठल चिट्ठल की, अब यहाँ पे अर्जुन बैठा तो ये अर्जुन की सीट है। विट्ठल दादा यहाँ के बदमाश हैं, उनकी यहाँ पर चलती है। बदमाश? तो ये तेरे सामने जो बैठा है ना अर्जुन, ये भी डबल बदमाश है। बता इसको जरा मेरी बदमाशी के बारे में। क्या बताऊँ? तुमने कौन सी बदमाशी कर दी? अरे वही सालों पब्लिक स्कूल में 13 साल के लौंडे पे कितनी फेरी मैंने, बता। हाँ बहुत मारा अर्जुन भाई ने, बदमाशी की लिस्ट में 35वें नंबर पे आते हैं अर्जुन भाई। बैठे कार